दोस्तों, आपको बता दें कि हर साल 22 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय जल दिवस मनाया जाता है और इसकी एक थीम निर्धारित की जाती है। साल 2021 की अंतर्राष्ट्रीय जल दिवस की थीम है वैल्यूइंग वाटर। इसका उद्देश्य लोगों को पानी का महत्व समझाना होता है। दोस्तों, इसी मौके पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को कैच द रेन यानी वर्षा जल संचय अभियान का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शुभारंभ किया। बता दें, यह अभियान देश भर के सभी ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में चलाया जाएगा। इस अभियान का नारा है, जहां भी गिरे और जब भी गिरे वर्षा का पानी इकट्ठा करें। यह अभियान पूरे देश में 22 मार्च 2021 से 30 नवंबर 2021 तक प्री मानसून और मानसून अवधि के दौरान चलेगा। इसी तरह की जीके शॉर्ट्स की वीडियो के लिए आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिले। जय हिंद।